वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड सर्वकार्येषु सर्वदा। वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभा निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा। जय मां दुर्गा शक्ति उपासना एडोरिंग द पावर ऑफ मदर गॉडेस दुर्गा। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे जय महादुर्गा। मां दुर्गा द डेटी ऑफ ट्रायंफ ओवर माइट और मां गौरी द क्रिएटर ऑफ दिस यूनिवर्स इज द प्राइमेबल पावर भगवती महादुर्गा। Her supreme divine power was, in fact, an outcome of the collective fiery strength and energy of all the deities. It was when the highly dreadful and furious demon Mahishasur had conquered all the three worlds by perforce use of his extreme vigor and potency. The helpless deities had taken refuge under the shelter of the god Lord Brahma, Vishnu and Mahesh, who proposed them to pay reverence to Devi Durga with full devotion for invoking her superpower as an epithet of Durga Shakti. At that, all the deities deeply memorized Goddess Durga and emanated magnificent luster from their bodies, which finally gave rise to the great power of Mahadurga appearing as a goddess. All the deities then presented their arms and ammunitions to her. Mahadevi finally defeated and killed Mahishasur after a fierce battle. Same way, other demons like Madhukaitabh, Shumbhanishumbh, Raktabij, Chandamund were also destroyed. The mother goddess Jagdamba could thus finally ensure restoration of the lost prestige and honor of all the deities. Bhagavati Mahadurga is an ensemble of three epithets of power, namely Mahalakshmi, Mahasaraswati and Mahagauri. The incarnation of their power into illusion of this world actually controls its entire gambit of operations. To facilitate the dedicated worship of the goddess of power and consequently realizing the desired fruition of absolute extent, there is a well-defined procedure in Durga Saptashati,
which comprises of certain hymns, prayers, admirations, Vedic texts and pardon appeals entitled as Atha Sapt Shloki Durga, Shri Durga Ashtotar Shatanam Stotram, Atha Devyaha Kavacham, Athargala Stotram, Atha Keelakam, Atha Navaran Vidhi Mantra, Durga Bij Mantra, Atha Tantroptam Devi Suktam, Siddh Kunjika Stotram, Kshama Prarthana, Durga Chalisa and Sarvakamadam Saraswati Kavacham. The regular utterance, enchantment and muttering of these mantras, or even listening to them with utmost trust and devotion, renders benefaction to mankind in respect of accomplishment of their whole lot of wishes in life, be it related to enhancement of respect and honor, acquiring of all materialistic aspects, handsome quantum of wealth and prosperity, charm of lavishness of a royal level, and ultimately redeeming salvation and liberation from this world. Such is the kindness, compassion, greatness and grandeur of the Supreme Power Goddess. Jai Ambe, Jai Ma Durga. जय मां दुर्गा शक्ति उपासना। ओम ऐं ह्रीं क्लीं चामुंडाई विच्चे। जय मां दुर्गा। जय मां दुर्गा जगत जननी महागौरी आदिशक्ति भगवती महादुर्गा है। देवी दुर्गा उस महाशक्ति का नाम है जिसकी उत्पत्ति सारे देवताओं के तेज से हुई थी। जिस समय महाबलशाली महाभयंकर असुर महिषासुर ने अपनी आसुरी शक्ति द्वारा तीनों लोकों पर विजय प्राप्त कर ली थी, तब देवतागण असहाय होकर भगवान की शरण में गए। ब्रह्मा विष्णु महेश ने देवी दुर्गा की आराधना करने और दुर्गा शक्ति को प्रकट करने की सलाह दी थी। सभी देवताओं ने भगवती दुर्गा का स्मरण किया और अपने अपने शरीर से तेज प्रकट किया। सभी देवों के तेज से मां दुर्गा शक्ति देवी के रूप में प्रकट हुई। फिर सभी देवों ने अपने अपने अस्त्र व शस्त्र उन्हें प्रदान किए। महादेवी दुर्गा ने फिर महिषासुर से भयंकर युद्ध करके उसका संहार किया। इसी प्रकार मधु कैटव, शुंभ निशुंभ, रक्त बीज, चंडमुंड आदि राक्षसों का संहार किया। मां जगदम्बा ने देवताओं को उनकी खोई हुई प्रतिष्ठा वापस दिलाई। भगवती मां दुर्गा में महालक्ष्मी, महासरस्वती एवं महाकाली तीनों का समावेश है। इन्हीं की महामाया शक्ति से सृष्टि का संचालन होता है। दुर्गा सप्तशती में देवी उपासना के लिए और सभी प्रकार की सिद्धियां व कृपा पाने के लिए देवी स्तुति और देवी वंदना का विधान है, जिसमें अथ सप्त श्लोकी दुर्गा, श्री दुर्गा अष्टोत्तर शतनाम स्तोत्रम, अथ देव्याः कवचम, अथर्गला स्तोत्रम, अथ कीलकम, अथ नवारण विधि मंत्र, दुर्गा बीज मंत्र, अथ तंत्रोक्तम देवी सुक्तम, सिद्ध कुंजिका स्तोत्रम, क्षमा प्रार्थना, दुर्गा चालीसा, सर्व कामदम सरस्वती कवचम। इनका भक्ति भाव से जप पाठ श्रवण करने से मनुष्य को सभी कामनाओं की सिद्धि प्राप्त होती है। मात्र शक्ति की कृपा से राजस्व प्राप्त होता है, सम्मान में वृद्धि होती है। मां दुर्गा जी की आराधना करने वाला प्राणी सभी प्रकार के सुख एवं ऐश्वर्य को प्राप्त करके अंत में मोक्ष प्राप्त करता है। जय अंबे, जय मां दुर्गा। Thank you.
त्वं भक्त सुलभे सर्वकार्य विधायिनी कलौहि कार्य सिद्ध्यर्थं उपायं ब्रूहि यत्नतः। शृणु देव प्रवक्षामि कलौ सर्वेष्ट साधनं मया तवैव स्नेहेन प्यम्बास्तुतिः प्रकाशते। स्तोत्रमन्त्रस्य नारायणऋषिः अनुष्टुप् छन्दः श्रीमहाकाली महालक्ष्मी महासरस्वत्यो देवताः श्रीदुर्गा प्रीत्यर्थम् सप्तश्लोकी दुर्गापाठे विनियोगः। ज्ञानिनामपि चेतांसि देवी भगवती सा बलादाकृष्य मोहाया महामाया प्रयच्छति। दुर्गे श्रिता हरसि भीतिमशेष जन्तो स्वस्थैः स्मृता मतिमतीव शुभां ददासि दारिद्र्य दुःख भयहारिणी कात्वदन्ना सर्वोपकार करणाय सदा दृढचित्ता सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यम्बके गौरी नारायणी नमोस्तुते हंसि तुष्टा दृष्टा तु कामान् सकलान् भीष्टान् कामाश्रितानां न विपन्नराणां कामाश्रिताया श्रतान् प्रयान्ति सर्वा बाधा प्रशमनं त्रैलोक्यस्याखिलेश्वरी एवमेव त्वया कार्यम् अस्मद्वैरिविनाशनम्। कमलानने
यस्य प्रसादमात्रेण दुर्गा प्रीता भवेत् सती। साध्वी भव प्रीता भवानी भवमोचनी आर्या दुर्गा जया चाद्या त्रिनेत्रा शूरधारिणी त्रिलोकधारिणी चित्रा चंडघंटा महातपा मनोबुद्धिरहंकारा चित्तरूपा चिता चितिः सर्वमंत्रमयी सत्ता सत्यानंद स्वरूपिणी अनंता भाविनी भाव्या भव्या भव्या सदा गतिः शांभवी देव माता च चिंता रत्न प्रिया सदा सर्वविद्या दक्ष कन्या दक्ष यज्ञ विनाशिनी पाटला पाटलावती पट्टांबर परिधारा कलमंजीर रंजिनी अमेय विक्रमा क्रूरा सुंदरी सुरसुंदरी वन दुर्गा च मातंगी मतंग मुनि पूजिता चैव वाराही लक्ष्मीश पुरुषाकृति किमलोत्कर्षिणि ज्ञाना क्रिया नित्या च बुद्धिदा बहुला बहुल प्रेमा सर्ववाहन वाहना निशुंभ शुंभ हननी महिषासुर मर्दिनी मधुकैटभहंत्री च चंडमुंड विनाशिनी सर्वासुर विनाशा च सर्वदानवघातिनी सर्वशास्त्रमयी सत्या सर्वास्त्रधारिणी तथा अनेक शस्त्र हस्ता च अनेकास्त्रस्य धारिणी कुमारी चैक कन्या च कैशोरी युवती यतिः अप्रौढा चैव प्रौढा च वृद्ध माता बलं प्रदा महोदरी मुक्तकेशी घोर रूपा महाबला अग्निज्वाला रौद्रमुखी कालरात्रि तपस्विनी नारायणी भद्रकाली विष्णु माया जलोदरी शिवदूती कराली च अनंता परमेश्वरी कात्यायनी च सावित्री प्रत्यक्षा ब्रह्मवादिनी यैदं प्रपठे नित्यं दुर्गा नाम शताष्टकम् नासाध्यं विद्यते देवी त्रिषु लोकेषु पार्वती धनं धान्यं सुतं जायां अयं हस्तेनमेव च चतुर्वर्गं तथा चान्ते लभे मुक्तिं च शाश्वतीं कुमारीं पूजयित्वा तु ध्यात्वा देवीं सुरेश्वरीं पूजयेत् परया भक्ता पठेन्नाम शताशतम् तस्य सिद्धिर्भवेत् देवी सर्वैसुरवरैरपि राजानो दासतां नान्ति राजश्रियमवाप्नुयात्। गोरोचनालत् कुंकुमेन
सिंदूर कर्पूर मधुत्रयेण विलिख्य यंत्रं विधिना विधिज्ञो भवेत् सदा धारयते पुरारिः भौमावास्य निशामग्रे चंद्रे शतभिषां गते विलिख्य प्रपठे स्तोत्रं स भवेत् संपदं पदम्। माहेश्वरी वृषारूढ़ा कौमारी
पद्मासना देवी पद्महस्ता हरिप्रिया श्वेत रूप धरा देवी ईश्वरी विश्ववाहना ब्राह्मी हंस समारूढ़ा सर्वाभरण भूषिता इत्येता मातर सर्वा सर्वयोग समन्विता नानाभरण शोभाढ्या नानारत्नोपशोभिता दृश्यन्ते रथमारूढा दिव्यक्रोध समाकुला शंखं चक्रं गदां शक्तिं हलं च मुसलायुधम् कीटकं तोमरं चैव परशुं पाशमे कुन्तायुधं त्रिशूलं च शाङ्कमायुधमुत्तमम् दैत्यानां देहनाशाय भक्तानां भयाय च धारयन्त्यायुधानित्थं देवानां च हिताय वै नमस्तेस्तु महारौद्री महाघोर पराक्रमे महाबले महोत्साहे महाभय विनाशिनी त्राहि मां देवि दुष्प्रेक्षे शत्रूणां भयवर्धिनी प्राचां रक्षतु मामैन्द्री चां वारुणी रक्षे वायव्यां मृगवाहिनी उदी चां पातु कौमारी ऐशानां शूलधारिणी पूर्वं ब्रह्माणि मे रक्षे दधस्ताद् वैष्णवी तथा दश दिशो रक्षे चामुंडा शववाहना जया मे जाग्रत पातु विजया पातु पृष्ठतः अजिता वाम पार्श्वे तु दक्षिणे चापराजिता शिखा मुद्योतिनी रक्षे उमा मूर्ति व्यवस्थिता ललाटे च ध्रुवो रक्षे यशस्विनी त्रिनेत्रा च भ्रुवोर्मध्ये यमघण्टा च नासिके शङ्किनी चक्षुषोर्मध्ये श्रोत्रयोर्द्वारवासिनी कपोलो कालिका रक्षे कर्णमूले तु शाङ्करी चामृत कला जिह्वायां च सरस्वती दन्तान् रक्षतु कौमारी कण्ठदेशे तु चण्डिका घण्टिका चित्रघण्टा च महामाया च तालुके कामाक्षी चिबुकं रक्षे वाचं मे सर्वमङ्गला ग्रीवायां भद्रकाली च पृष्ठवंशे धनुर्धरी नीलग्रीवा बहिः कण्ठे नलिका नलकूपरी स्कन्दयो खड्गिनी दक्षे बाहु मे वज्रधारिणी
हृदयोर्दण्डिनी रक्षे अम्बिका चाङ्गुलीषु च नखांशूलेश्वरी रक्षेत् कुक्षौ रक्षेत् कुलेश्वरी स्तनौ रक्षेत् महादेवी मन शोक विनाशिनी हृदये ललिता देवी उदरे शूलधारिणी नाभौ च कामिनी रक्षे गुह्यं गुह्येश्वरी तथा पूतना कामिका नेत्रं बुदे महिष वाहिनी जानुनी मिन्ध्यवासिनी जंघे महाबला रक्षे सर्वकाम प्रदायिनी गुल्फयोर्नारसिंही च पादपृष्ठे तु तेजसी पादांगुलीषु श्रीरक्षे पादाधस्थलवासिनी शाकराली च केशाशैवार्धकेशिनी रोमकूपेषु कौबेरी त्वचं वागीश्वरी तथा रक्तमज्जावसा मांसान् यस्थिमेदांसि पार्वती अन्त्राणि कालरात्रिश्च पित्तं च मुकुटेश्वरी पद्मावती पद्मकोशे कफे चूड़ामणिस्तथा ज्वालामुखी नखज्वाला अभेद्या सर्वसंधिषु शुक्रं ब्रह्माणि मे रक्षे छायां छत्रेश्वरी तथा अहंकारं मनो बुद्धिं रक्षे मे धर्मधारिणी हस्ताच मे रक्षेत् प्राणं कल्याण शोभना रसे रूपे च गंधे च शब्दे स्पर्शे च योगिनी सत्वं रजस्तमश्चैव रक्षे नारायणी सदा आयु रक्षतु वाराही यश कीर्तिं च लक्ष्मीं च धनं विद्यां च चक्रिणी गोत्रमिन्द्राणि मे रक्षे पशून् मे रक्ष चण्डिके पुत्रां रक्षे महालक्ष्मी भार्यां रक्षतु भैरवी पन्थानं सुपथा रक्षेन् मार्गं क्षेमकरी तथा राजद्वारे महालक्ष्मी विजया सर्वतः स्थिता रक्षाहीनं तु यत्स्थानं वर्जितं कवचेन तु तत्सर्वं रक्ष मे देवी जयन्ती पापनाशिनी पदमेकं न गच्छेतु यदिच्छेच्छोकमात्मना कवचेनावृतो नित्यं यत्र यत्रैव गच्छति तत्र तत्रार्थलाभश्च विजय सार्वकामिका यं यं चिन्तयति कामं तं तं प्राप्नोति परमैश्वर्यमतुलं प्राप्स्यते भूतदेवमान् निर्भयो जायते
प्रति मर्त्य संग्रामेश पराजितः त्रैलोके तु भवेत् पूज कवचेनावृत पुमा इदन्तु दिव्य कवचम् देवानामपि दुर्लभम् यः पठेत् प्रयुतो नित्यं त्रिसन्ध्यं श्रद्धयान्विता दैवी कला भवेत् स त्रैलोकेश पराजितः जीवेत् वर्षशतं साग्रम् अपमृत्यु नश्यन्ति व्याधयः सर्वे लूता विस्फोटकादयः स्थावरं जङ्गमं चैव कृत्रिमं चापि यद्विषम् अभिचाराणि सर्वाणि मन्त्रयन्त्राणि भूतले भूचराखे चराश्चैव जलजाशोपदेशिका सहजा कुलजा माला डाकिनी शाकिनी तथा अंतरिक्षचरा घोरा डाकिन्यश महाबला ग्रहभूत पिशाचाश यक्ष गंधर्व राक्षसा ब्रह्मराक्षसवेताना पूष्पाण्डा भैरवादय नश्यन्ति दर्शनातस्य कवचेरिति संस्थिते मानोन्नतिर्भवेद्राजस्तेजो वृद्धिकरं परं यशसा वर्धते सोऽपि कीर्तिमण्डित भूतले जपेत् सप्तशतीं चण्डीं कृत्वा तु कवचं पुरा यावद्भूमण्डलं धत्ते सशैलवनकाननम् तावत्तिष्ठति मे दिन्या सन्तति पुत्रपौत्रिकी देहान्ते परमं स्थानम् यत्सुरैरपि दुर्लभम् प्राप्नोति पुरुषो नित्यं महामाया प्रसादतः लभते परमं रूपं शिवेन सह मोदते काली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा था
स्वतः नमोस्तुते। जय त्वं देवी चामुंडे जय भूतातिहारिणी जय सर्वगते देवी कालरात्रि नमोस्तुते। मधुकैटभ विद्रावी विधात्री वरदे नमः। रूपं देही जयं देही यशो देही विशोजयी। महिषासुर निर्नाशी भक्तानां सुखदे नमः। रूपं देही जयं देही यशो देही विशोजयी। चरिते सर्वशत्रु विनाशिनी। संसार सागर
तस्य कुलो भवा इदं स्तोत्रं पठित्वा तु महास्तोत्रं पठेन सतु सप्तशति संख्या वरमाप्नोति संपदा स्तोत्रे संपत्तिरुच्यते भवति
प्रसादेन सौभाग्यारोग्य संपदा शत्रुहानि परिमोक्ष स्तूयते सान किंजनैः।